दोस्तों आज के समय में तो हर कोई ट्रेन में सफ़र करता है, चाहे वो मेट्रो ट्रेन हो, राजधानी हो या मैनुअल लोकल। पर क्या आप जानते हैं कि यात्री प्रतीक्षालय या रेलवे स्टेशन पर सुनाई देने वाली आवाज़ यात्रीगण कृपया ध्यान दें किसकी है? अगर नहीं जानते हो तो मैं बता देता हूँ कि यात्रीगण कृपया ध्यान दें वाली आवाज़ सरला चौधरी जी की है। यह फैक्ट जान के आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।